हेलो एंड वेलकम टू दिल पूरी आना। कैसे हैं आप सब? बहुत वक्त के बाद वापस से आ गई हूँ अपना वीडियो लेकर अपने चैनल पर, और क्योंकि कुछ दिनों से बिल्कुल भी वीडियो कर नहीं पा रही थी बिकॉज ऑफ माय हेल्थ, बिकॉज ऑफ द वेदर। सो फाइनली आज मैं वापस से आ गई हूँ उसी जगह पर जो हमारे कोलकाता का बहुत ही हॉट स्पॉट है, एंड दैट इज़ हॉग मार्केट, जिसे हम न्यू मार्केट भी कहते हैं। वैसे ही मुझे चॉकलेट्स के बारे में उतना ज़्यादा आइडिया है नहीं, चॉकलेट्स बस मुझे खाने में इंटरेस्ट है, बट मेरी जो फ्रेंड है वो बनाती है, वो खिलाती है, तो आज वो हमें बताएगी, आज सब कुछ वो मुझे गाइड करेगी कि कैसे चॉकलेट बनता है, कैसे क्या होता है, वो क्या बनाने वाली है। तो चलिए चलते हैं। तो आज मेरे साथ है, बिना वक्त ज़ाया किए बताती हूँ उनका नाम, शी इज़ तनुश्री फ्रॉम हेल्दी कुकिंग बास्केट। तनुश्री पलक, यहाँ से हम एंटर कर रहे हैं। अच्छा, हमारा की नहीं तो अच्छी वो बोलो ना, मोल्ड चॉकलेट मोल्ड আর নেব আমরা চকলেটি ইকুইপমেন্টস শপ। আচ্ছা, সার্ভ করার জন্য সব ডিফারেন্ট টাইপস অফ প্লেটিং আইটেমস এখানে আছে। এখানে তোমার হ্যান্ড প্রিন্টে সব প্লেটস পাবে। আমাদের কত গেট নাম্বার 18 থেকে ঢুকলাম, গেট নাম্বার 18 থেকে আছে। হ্যাঁ, আচ্ছা, প্লেটিং এর এভরিথিং দ্য সেট, প্লেটিং এভরিথিং এখানে পাবে তুমি। কত সুন্দর সুন্দর কেটল গো, সব কেটলি আছে হ্যান্ড প্রিন্ট সব। Actually these are the mold molds. Okay. These are called molds. এখানে চকলেট মোল্ড এটা আছে, এটা যেরকম আইসক্রিম মোল্ড হচ্ছে, মানে এটা পপসিকল, সরি আইসক্রিম বলাটা ভুলটা, পপসিকল হচ্ছে, এটা পপসিকল, এটা পপসিকল, যেটা আমরা বলি চকলেট এই শেপে চলে আসে, রাইট, এটাও পপসিকল। তো আমার এটা খুব ভালো লাগছে, এটা এটা আমি দুটো নেব। এটা দুটো কত? এটা এলবিটি এলএমটি 100 ইচ, হ্যাঁ 100 ইচ, 100 ইচ, এবি 100, এবি 100, এই সব হ্যাঁ 3D হার্ট হ্যাঁ, যে সোপ মোল্ড হ্যাঁ, এবারে যে ধরো কারো বার্থডে হচ্ছে বা বার্থডেতে 8 লিখতে হবে, 8 ইয়ার্স বা হোয়াট এভার যে ইয়ার হচ্ছে, তো সেটা ইয়ে করে মানে মোল্ড আউট করে এটা আমরা চকলেটের উপরে স্টিক করে দিতে পারি। কফি বিন, হ্যাঁ কফি বিন, স্মল হার্ট, কফি বিনটা কত? 40, আচ্ছা আমি দুটো আরও নিলাম, ছোট ছোট কফি বিন আর হার্ট। আমাকে একজন বললো, অর্ডার দিয়েছে আমাকে কি 3 বছরের বাচ্চা খাবে, তার জন্য আমি মিল্ক চকলেট বানাবো, তো ছোট ছোট চকলেট, কেন ওর এই যে খুব ছোট, এই জন্য আমি ছোট ছোট চকলেট বানাবো। চকলেট সিজলার, চকলেট সিজলার। আচ্ছা, এই সবের প্রাইস কত? এটা প্রাইস কত? এটা 182.10, 182.10। আর ফুডেরটা কত? ফুডের আপনার 350-325। ওকে ওকে, তো আমি বলে রাখি আমি এখানে আসা একটাই কারণ হচ্ছে, সেটা হচ্ছে যে কি আমি চকলেটে বিজনেস করি, আমার অল ওভার ইন্ডিয়াতে চকলেট চাই, সো আমি এখানে এর জন্যই এসেছি। আর এখানে ভ্যারাইটি স্টক আছে, এইটা হচ্ছে দোকান, এই দোকানের নাম এটা তুমি শেয়ার করে দিও এনাদের লিঙ্কটা, হ্যাঁ নাম্বারটাও দিয়ে দিও। তো যারা ইন্টারেস্টেড, মানে যারা এরকম কেক আইটেমস বা কেকের যত আইটেম বা চকলেটের যত আইটেম পাবে, আপনি শুনলেনি আঙ্কালের কাছ থেকে কি কাস্টমাইজ চকলেটের মোল্ডও এনারা বিক্রি করেন, তো সো এখন যেহেতু সিজন শেষ হয়ে গেছে সব, যার জন্য ওনার কাছে এখন এই মুহূর্তে নেই, যেরকম যেরকম সিজন আসবে, রক্ষাবন্ধন আসলে রক্ষাবন্ধন, ভাইদুজ আসলে ভাইদুজ, সব মোল্ডই এখানে চকলেট মোল্ড এন্ড কেক মোল্ডস অ্যাভেলেবেল থাকবে। ডিফারেন্ট ট্যাগ পাওয়া যায়, মানে ট্যাগ মানে হ্যাপি বার্থডে ট্যাগ, না হ্যাপি বার্থডে ট্যাগ, হ্যাপি অ্যানিভার্সারি ট্যাগ, এই যে হ্যাপি অ্যানিভার্সারি, বেস্ট মম, বেস্ট ড্যাড, মাদার্স ডে তে দেওয়ার জন্য সরি। এইসব আইডিয়া সিরিয়াসলি ছিল না ইয়ার। এটা হচ্ছে সিলিকন মোল্ড, এই যে সিলিকন মোল্ড, ফন্ডেন মোল্ড, সরি সরি সিলিকন মোল্ড যেটা আমি কিনলাম। আচ্ছা আচ্ছা, ধরো যারা বিজনেস করছে, ধরো চকলেট মোল্ড বানালো, এবার চকলেট মোল্ডের ওপরে এটা এটাকে আবার মোল্ড আউট করলো, মানে চকলেট দিয়ে সেট করে এটা করলো, বার করলো মোল্ড আউট করে, যে চকলেট বারের উপরে এটা স্টিক করলো একদিকে, একদিকে এই হার্ট হার্টটা স্টিক করে দিল।
সব শেষ করার পরে নাওমি ও এদিকে এদিকে আমরা চকলেট আইটেমের দিকে বেরোলাম। নিউ মার্কেটের দেখো হক মার্কেট তো আর কেউ বলে না, সবাই নিউ মার্কেটই বলে। এত সেকশনস আছে, এত সেকশনস আছে, দোকান থেকে আমি চকলেট নিই সব সময়। দাদা হাই কর দিজিয়ে। আচ্ছা ডার্ক চকলেট দেবেন 125 হাফ কেজি, হাফ কেজি 125 তিনটে দিয়ে দাও। তিনটে দিয়ে এটা আমরা ছোটবেলা খেতাম। হ্যাঁ এটা ছোট, আমিও তাই বলতে যাচ্ছিলাম। এটা কত মিয়া? और ये सब का प्राइस क्या है? 80 रुपीज का है। अच्छा भैया आपके यहाँ पनीर कितना है? पनीर 200 रुपए के जी है यहाँ कलकत्ता। ये नहीं विदाउट मिल्क है, ये विदाउट मलाई है ना। हाँ, विदाउट मलाई। अच्छा विद क्रीम, विदाउट मलाई वाला होता है। विद क्रीम, विद क्रीम 300 रुपए के जी। 300 हम आएंगे आपका। एक मिनट में दोनों दोनों हमें एक बार बारे में एक्सप्लेन करते हैं। कुछ चीजों का आइडिया मुझे भी नहीं, आई एम नॉट अ शेफ। तो ये आपका बिना मलाई वाला पनीर है? ये बोलिए फैटलेस वाला पनीर है। फैटलेस पनीर वो है 200 रुपए का। 200 रुपए का, लेकिन ये सॉफ्ट होगा ना, रबर रबर जैसा तो नहीं होगा। और ये अच्छा होगा, इसको बोलते हैं मावा, मावा मावा बोलते हैं इसको, खोया खीर भी बोलते हैं। ये है आपका 250 रुपए किलो। 250। अच्छा ये फैटलेस पनीर है 200 रुपए किलो, और फुल फैट वाला हमको लगेगा 4 केजी लगेगा हम आके। और फुल फैट वाला कितना? 300 रुपीज केजी। फुल फैट वाला 300। अच्छा और ये घी क्या बोले? ये हमारा खुद का बनाया हुआ, मेरा खुद का डेयरी प्रोडक्ट है, हमारी दुकान का नाम है। 700 रुपए केजी। आपकी शॉप का नाम एंडरसन डेयरी है? ब्रिटिश टाइम का दुकान है, कम से कम 150 साल हो गया हमारी दुकान का। पहले हमारे दादाजी थे, दादा के पिताजी थे, उसके बाद हम आए हैं दुकान में। तो ये हमारा मतलब 150 साल का दुकान है हमारा। सबसे मजे की बात यह है कि यहाँ मैं जो भी शॉप में जा रही हूँ, एक्चुअली सारे शॉप्स यहाँ पुराने हैं। वो चॉकलेट वाला शॉप का 150 इयर्स, ये केक का शॉप है, केक पैकेट सब कुछ मिल रहा है। दिस इज 148 इयर्स। चिकन पैकेट, चिकन पैकेट से हो तो 50 और देखिए अच्छी खासी स्टफिंग है। और यार ये 30 रुपए में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? आरएम का टापर ना, एक बार एक्सट्रा का जो टिके हुआ है तो स्टफिंग हमारे दौर का 30 यहाँ पर आप लोग आइएगा तो केक तो ट्राई करते ही है। आप लोग पैटर्स जरूर ट्राई कीजिएगा। दूसरे ब्रांड से प्राइस यहाँ रीजनेबल है, और लेकिन रीजनेबल है तो उसकी क्वालिटी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। एकदम अच्छी खासी स्टफिंग है। मैंने तो खाया 30 रुपीज में चिकन पैकेट, इट वॉज रियली फिलिंग। अब देखना है आगे क्या करते हैं हम लोग। आजकल बड़े बड़े ब्रांड, बड़े बड़े नाम के बीच में ना हम लोग अपनी पुरानी जो बंगाली में कहते हैं ना ऐतिह्य, वही जायगागुलो हमरा भूले जाते हैं। वी जस्ट अवॉइड एंड वी गो टू ओनली मॉल्स एंड बिग बिग ब्रांड्स। हमें सिर्फ वो हमें आजकल अट्रैक्ट करती है, हम अपने रूट्स को भूल जाते हैं। আচ্ছা ব্রেড গুলোর আপনার কি প্রাইস আছে? 50 টাকা। 50 টাকা চিজ আছে, গার্লি আছে, মশলা আছে, গুড ব্রেড আছে। And this is the exit. बस आपको यहाँ से एंटर करते ही, यहाँ से जब आप एंटर कीजिएगा बस आपको ये वाला इंपीरियल मिल जाएगा। चलो ट्राई करो। चीज़ केक इन्होंने गर्म भी कर दिया। चीज़ केक इज जस्ट ऑसम, ब्रिलियंट।
मुझसे कहा है, इन्होंने मुझसे कहा है मसाला ब्रेड आप ट्राई कीजिए। मैं मसाला ब्रेड यहाँ से लेकर जा रही हूँ। कहा है कौन तरह की, देखते क्या कौन सा मसाला ब्रेड, कौन सा मसाला ब्रेड दिखाने दिस इज मसाला ब्रेड। तनुश्री माई फ्रेंड, शी हैज स्टार्टेड हर ओन स्मॉल बिजनेस। अभी अभी वो छोटे से शुरुआत करना चाह रही है। वो डेजर्ट में चॉकलेट्स वगैरह वो बना के वो डिलीवरी कर रही है। अगर आप ऑर्डर प्लेस करते हैं तो शील भी वेरी मैंने बहुत खुश हो जाएगी, उसे अच्छा लगता है। और उसने अपने ब्रांड का नाम दिया है, हाँ, टेस्ट ऑफ हेवन। ठीक है, तो वो हेवन का वो आपको शेयर करवाएगी, टेस्ट देगी। तो आप उसको कॉल कर सकते हैं फॉर योर ऑर्डर्स। एंड उसके जो फ़ोन नंबर है हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे देंगे और हम यहाँ पर स्क्रीन में भी आप उसके नंबर देख सकते हैं। तो व्हेनेवर यू विश टू ऑर्डर। और मैं एक बात बता देती हूँ, मेरा आउट ऑफ इंडिया भी मेरा जाता है। सो दोज हु आर इंटरेस्टेड देन प्लीज कॉन्टेक्ट। अरे इंटरेस्ट क्या, आपको एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो हमने यहाँ पर बहुत कुछ खा लिया, बहुत कुछ नहीं खाया हमने। वो पैटिस और चीज़ की थी, इतना हैवी हो गया था एंड हमारा पेट भर गया सिर्फ 30 रुपीज़ के चिकन पैटिस में और 20 रुपीज़ के चीज़ केक में। तो और कुछ पेट में जगह नहीं है, तो हमने पार्सल करवा लिया, पार्सल में हमने खरीद लिया है। तो आई एम मूविंग ऑफ, तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग या पुरानी किसी जगह को लेकर जिसे हम कहीं ना कहीं भूल गए हैं। तो तब तक आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है, तो हमारे वीडियोज़ को बिल्कुल भी लाइक करना ना भूलें। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर।